आज तक आपने बहुत सारी छिपकलियों को देखा होगा। छिपकलियों की एक प्रजाति स्नैपिंग टर्टल होता है। यह प्रजाति देखने में कछुए से मिलती जुलती है। इनका शरीर काफी कठोर और पत्थर की तरह होता है। स्नैपिंग टर्टल्स कनाडा, मैक्सिको की खाड़ी और मध्य टेक्सास में पाई जाती हैं। इनके पैर बड़े और तेज धार नाखूनों की तरह होते हैं। यह कठोर से कठोर चीज को भी आराम से फाड़ सकते हैं। इनका वजन 4.0 से 16.0 किलोग्राम तक होता है। वहीं लंबाई 20.0 से 45.0 सेंटीमीटर तक जाती है। इन्हें खारे पानी में रहना पसंद होता है। इनका जीवन काल कम से कम 30 साल का होता है। ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस की अपडेट्स पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।